रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं महमूद अब्दुल्ला बलशरफ आफिया टेलरिंग सेंटर का डायरेक्टर बोल रहा हूँ। ये तमाम जो है हमारे सेंटर के स्टूडेंट्स ने जो है ना एग्ज़ाम में जो है सीए हैं, इनको सेलेक्ट किए हैं और इसी के बिना पे इनको रोज़गार के लिए मिशना डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। सर्टिफिकेट और मिशन हमारे सदर साहब मीर जुल्फ़िकार अली साहब के हाथ से तकसीम कर दिया गया है। आज एनुअल फंक्शन था और आप तमाम का शुक्रिया, बहुत बहुत। The efforts has done by the students with the help of teachers. वो लोग सब ये अपनी खुदी से करें and guidance of the teachers. They have showed all the instructions, जो कुछ भी materials, even the fabric also selected by the teachers with the students. Teacher has gone with them and they have selected, and even each and everything, whatever laces, stitches, all has done by the students by itself. Okay, this is all the efforts of the teachers as well as with the help of This students. work also done by your students? No, the work is already there in the fabric. Okay. But these all are boutique pieces, designer one. Simple regular dresses नहीं है ये. These all are boutique one, designer one. Very good. You deserve appreciation also. Thank you so much, sir. सालारे मिल्लत भी यही कहते थे, हमको जो भी शख्स है जो काम करता है उसकी मदद करना चाहिए। हमको गैर ज़रूरी किसी के काम में टांग अड़ाने की ज़रूरत नहीं है, ताकि जो भी काम करेगा कौम के लिए कर रहा है, उससे कौम को फ़ायदा होगा। ना सिर्फ सालार मिल्लत बल्कि नखीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर रसूलुद्दीन वहीद साहब MP, सदर कुली मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन वाली जनाब हबीब मिल्लत अलहाज अकबरुद्दीन वहीद साहब क़ायद मुक़न्नना व MLA, इन लोगों ने भी उसी चीज़ को कायम और दायम रखा। सालार का मिशन था, उसको आगे ले जा रहे हैं, साथ हम भी उसमें कुछ साथ दे रहे हैं और इसमें आप लोगों का भी साथ है, आपका भी ताउन है। आज आप सब रहकर एकजुट होकर अपनी जमात मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को दिन ब दिन मजबूत करते हुए आई है। ख़ासतौर से ख़वातीन का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। इन्होंने भी जमात के लिए काफ़ी कुछ इन्होंने किया, जिसकी वजह से आज जमात भी यहाँ पर मजबूत है और आप लोग भी यहाँ मजबूत हैं। और इस तरह के काम और भी लोग करेंगे, यकीनन हम उनका साथ देते आएंगे। तो आपसे AIMIM के चारमीनार के विधायक जुल्फ़िकार अली आफिया टेलरिंग इंस्टीट्यूट के कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। विधायक जुल्फ़िकार अली ये कार्यक्रम को संबोधित भी किया। विधायक बोले, AIMIM पार्टी का उद्देश्य यही है, महिलाओं को सशक्त बनाए और इसके लिए असदुद्दीन अवैसी, अकबरुद्दीन अवैसी हर प्रयास करते हैं और तेलंगाना सरकार की कोई भी योजना महिलाओं के लिए आती है तो सबसे पहले असदुद्दीन अवैसी सरकार से प्रतिनिधित्व करते हैं और महिलाओं को योजना का लाभ पहुंचाने के लिए हर प्रयास करते हैं। इसके लिए माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन में भी AIMIM पार्टी प्रतिनिधित्व करती है और इसके कारण ही योजनाओं का लाभ महिलाओं को मिलता है। इस समय विधायक ने स्वर्गीय सालारा मिल्लत के शब्दों को भी याद किया और बज़्म इत्तेहाद संगठन की भी प्रशंसा की। विधायक बोले, सालारा मिल्लत के मिशन को असदुद्दीन अवैसी, अकबरुद्दीन अवैसी आगे बढ़ा रहे हैं। विधायक ने इस कार्यक्रम में जो महिलाओं ने अपने हाथों से कपड़ों को बनाया, इसकी भी खूब प्रशंसा की और आफिया टेलरिंग इंस्टीट्यूट के सदस्यों को बधाई भी दी। विधायक बोले, मुस्लिम महिलाएं भी आगे बढ़ रही है और महिलाओं को रोजगार के अवसर भी मिल रहे हैं। इस समय आफिया टेलरिंग इंस्टीट्यूट में सिलाई के काम सीखकर महिलाओं ने बेहद ही अच्छे कपड़े बनाए हैं। इन महिलाओं को विधायक जुल्फ़िकार अली के हाथों सिविंग मशीन वितरित किए गए और सर्टिफिकेट्स भी वितरित किए गए। इस दौरान विधायक जुल्फ़िकार अली ने सभी महिलाओं को सम्मानित किया और महिलाओं का उत्साह भी बढ़ाया। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत की तरक्की।
है।